हेलो दोस्तों, यशस्वी नर्सिंग के यूट्यूब चैनल पे आपका फिर से स्वागत है। आज अपन बात करेंगे रेस्पिरेटरी सिस्टम के रिगार्डिंग। आज का अपन का टॉपिक रहेगा रेस्पिरेटरी रेस्पिरेटरी सिस्टम। ठीक है। रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर अपन लंग्स की आज एनाटॉमी है और बेसिक इसके रिगार्डिंग जो भी क्वेश्चंस पुटअप होंगे, जो भी बार बार नोट सेट में पूछे गए हैं, उनके रिगार्डिंग अपन आज की वीडियो बना रहे हैं। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की। सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर दो पोर्शन होते हैं। एक तो होता है अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम, अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम, और सेकंड होता है अपन का लोअर रेस्पिरेटरी सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम। दोनों की अपन बात करें तो सबसे पहले मान लो अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम में क्या होगा। अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम में होगा अपना सबसे पहले नोज, माउथ को भी अपन इसी कैटेगरी में लेते हैं अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम में। फिर अपन लेते हैं इसमें लेरिंग्स, लेरिंग्स हो गया अपना, और फिर हो गया लेरिंग्स और फेरिंग्स, ये सारी अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम आती है। ठीक है, तो ओनली फॉर एग्जाम के यूज से एक बार पूछा गया था लेरिंग्स के बारे में कि लेरिंग्स अपर है या लोअर, तो लेरिंग्स हमेशा अपर में ही आता है। तो अपन बात करते हैं लोअर रेस्पिरेटरी सिस्टम में। लोअर रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए अपन एक हल्का सा डायग्राम बना के अपन इसको याद कर लेंगे। डायग्राम के लिए अपन ने जैसे मैंने ये बना दिया है ट्रेकिया, ये हो गया अपन का ट्रेकिया। ट्रेकिया के ऊपर क्या रहती है अपने थायराइड कार्टिलेज, क्या रहती है थायराइड कार्टिलेज, ये अपन ने मेंशन कर दिया थायराइड कार्टिलेज। ठीक है, थायराइड कार्टिलेज के जस्ट नीचे क्या रहती है क्रिकोइड कार्टिलेज, क्या रहता है क्रिकोइड कार्टिलेज, इसको बोल देते अपन क्रिकोइड कार्टिलेज। ठीक है, और अपन इसको तो ट्रेकिया बोलते ही हैं। क्या है ये ट्रेकिया। अब नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं ट्रेकिया लास्ट में बाइफरकेट होता है, जिसको जिस पोर्शन से बाइफरकेट होता है उसको क्या बोलते हैं अपन कैरिना, क्या बोलते हैं कैरिना। एक बार ये क्वेश्चन पूछा गया था कि भाई ये ट्रेकिया कहाँ से बाइफरकेट होता है, उसको क्या बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं अपन कैरिना। जो भी एग्जाम के व्यू से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तुम उसको है ना ऐसे हाईलाइट करते जाऊंगा, तो आप उसको अच्छे से ध्यान रखना। अब फिर नेक्स्ट बात करते हैं कैरिना भी बाइफरकेट होता है। कैरिना कहाँ से बाइफरकेट होने, तो उसको क्या बोलते हैं अपन प्राइमरी ब्रोंक्यूल्स, प्राइमरी ब्रोंकी, प्राइमरी ब्रोंकी। ठीक है, प्राइमरी ब्रोंकी भी बाइफरकेट होती है। प्राइमरी ब्रोंकी बाइफरकेट होने के बाद में उसको क्या बोलते हैं अपन सेकेंडरी ब्रोंकी। ठीक है, ये सेकेंडरी ब्रोंकी को अपन क्या बोलते हैं लोबर, लोबर ब्रोंकी, क्या बोलते हैं लोबर ब्रोंकी। तो सेकेंडरी भी बाइफरकेट हो जाती है। ठीक है, सेकेंडरी बाइफरकेट होगी उसको क्या बोलेंगे अपन टर्सरी ब्रोंकी, टर्सरी ब्रोंकी। टर्सरी ब्रोंकी को अपन क्या बोलते हैं सेगमेंटल, क्या बोलते हैं सेगमेंटल ब्रोंकी। ठीक, तो यहाँ तक ओनली फॉर बेसिक बेसिक है। ये सबसे पहले ट्रेकिया होता है, ट्रेकिया बाइफरकेट होता है उसको कैरिना बोलते हैं, जो कैरिना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, फिर प्राइमरी ब्रोंकी, सेकेंडरी ब्रोंकी और टर्सरी ब्रोंकी। अब टर्सरी ब्रोंकी लास्ट पोर्शन में फिर क्या बनता है उसमें, वो बाइफरकेट होती है छोटे छोटे ब्रांचोज में, जिसको अपन बोलते हैं ब्रोंक्यूल्स, क्या बोलते हैं ब्रोंक्यूल्स। ठीक है, ब्रोंक्यूल्स लास्ट में जाके उसका छोटी छोटी एल्वोली सेक बनती है। एल्वोली ठीक होगी एल्वोलियर सेक। एल्वोलियर सेक के बाद में क्या होती है छोटी छोटी एल्वोलीज से ये बनती है, जो काफी मिलियंस में रहती है। अब नेक्स्ट अपन बात कर लेंगे, ये हो गई अपन के लंग्स की स्ट्रक्चर। ठीक है, ये हो गया अपना लंग्स का स्ट्रक्चर, ये हो गया। अब इसके नीचे क्या होता है डायफ्राम होता है, जो किस शेप में रहता है डोम शेप में रहता है। ये हो गया अपना डायफ्राम। डायफ्राम की अपन बात करें
यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ, ये हो गया अपना डायफ्राम। ठीक है, डायफ्राम के रिगार्डिंग अब हल्का सा देख लेते हैं। ये हो गया अपने, मैंने यहाँ लिखा डायफ्राम। डायफ्राम क्या करता है, रेस्पिरेशन में हेल्प करता है। हेल्प बोले तो रेस्पिरेशन में क्या होता है, एक तो इंस्पिरेशन होता है, एक होता है अपना एक्सपिरेशन। ठीक है, ये दो चीज होती है। अब इंस्पिरेशन के लिए क्या करना पड़ेगा, डायफ्राम को करना पड़ेगा यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन, साथ में क्या करेगा, ये होगा डाउनवर्ड। ठीक है, डाउनवर्ड जैसे होगा, कॉन्ट्रैक्शन होगा और डाउनवर्ड होगा, उस टाइम क्या बनेगा, इसके अंदर नेगेटिव प्रेशर बनेगा। क्या बनेगा, नेगेटिव प्रेशर। ठीक है, जैसे नेगेटिव प्रेशर बनेगा उस टाइम क्या होगा, लंग्स के अंदर एयर एंटर हो जाएगी। क्या हो जाएगी, लंग्स के अंदर एयर, जिसको अपन, जिसमें ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड वो सारे रहते हैं। ठीक है, अब अपन नेक्स्ट बात करते हैं एक्सपिरेशन। एक्सपिरेशन के दौरान क्या होगा, ये डायफ्राम क्या करेगा, डायफ्राम करेगा अपन का, सबसे पहले तो करेगा ये रिलैक्सेशन। क्या करेगा, रिलैक्सेशन। और साथ में क्या होगा, इसमें डोम शेप रहेगा। क्या रहेगा, डोम शेप। डोम शेप होने के बाद में क्या होगा, इसमें पॉजिटिव प्रेशर बनेगा। क्या बनेगा, पॉजिटिव प्रेशर। जैसे पॉजिटिव प्रेशर बना उस टाइम क्या रहेगा, लंग्स के अंदर से एयर क्या चली जाएगी, बाहर चली। ठीक है, तो ये एक मैकेनिज्म एक्शन होता है डायफ्राम का, जो हेल्प करता है अपन के रेस्पिरेशन में। अब अपन बात कर लेते हैं एग्जाम के व्यू से। एग्जाम के व्यू से अपन इस स्लाइड में पूछें तो सबसे पहले एक ही क्वेश्चन पुटअप होता है कि भाई अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम का पार्ट कौन है, लेरिंग्स। सेकंड क्वेश्चन क्या पुटअप होता है कि जहाँ से ट्रेकिया बाइफरकेट होता है उसको क्या बोलते हैं अपन, कैरिना। और थर्ड क्वेश्चन एक ये भी एक बार आया था, मेरे को बराबर याद नहीं, फिर भी मैं श्योर हूँ कि ये कहीं ना कहीं क्वेश्चन तो आया कि टर्सरी ब्रोंकी को क्या बोलते हैं, सेगमेंटल ब्रोंकी बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं और क्वेश्चन क्या पुटअप होता है, इंस्पिरेशन और एक्सप्रेशन से काफी इंपॉर्टेंट है। ठीक है ना, इंस्पिरेशन और एक्सप्रेशन से काफी इंपॉर्टेंट है, ये दोनों ध्यान रखना। इसमें मैकेनिज्म में पूछते हैं कि नेगेटिव प्रेशर जब भी बनता है उस टाइम इंस्पिरेशन होता है या एक्सप्रेशन होता है। तो या ऐसे पूछ सकते हैं कि अगर इंस्पिरेशन पेशेंट कर रहा है तो उस टाइम लंग्स के अंदर कौन सा प्रेशर बनेगा, तो वो बोलते हैं अपन नेगेटिव प्रेशर। और एक्सपिरेशन के दौरान क्या बनता है, पॉजिटिव प्रेशर। तो ये बेसिक है। अब नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं लंग्स की एनाटॉमी के रिगार्डिंग। एनाटॉमी की अपन बात करें तो लंग्स दो होते हैं अपने। ठीक है, तो मैं यहाँ ये बोल दिया अपन का, ये राइट फॉर आर, और ये हो गया अपन का लेफ्ट। ठीक है, लेफ्ट। अब मैंने आर लिखा है तो आर से अपन बना रहे हैं इसको वापस लंग्स बना रहे हैं। ठीक है, ये बना दिया अपन ने लंग्स, बरोबर। और ये एल से मैंने क्या बनाया, इसको भी मैंने बनाया ये लंग्स। ठीक है, समझ में आ गया। आर से मैंने ऐसे बनाए और एल से अपन ने ऐसे बनाए। राइट में क्या रहता है, ये इधर लिख देता हूँ मैं, राइट साइड का, और इधर मैंने लिख दिया लेफ्ट साइड। ठीक है, आर से अपन ने बनाया है। आर से बनाने के दौरान क्या हुआ, यहाँ पे एक लोब बना, यहाँ पे दो लोब बना, यहाँ पे तीन लोब बने। तो लोब कितने हो गए अपने, लोब की अपन बात करें, यहाँ पे अपन यहाँ से मेंशन कर देते हैं। तो लोब कितने बने, लोब बने अपने, लोब 3 लोब बने। अब फिशर की बात कर लेते हैं हम, इसमें फिशर कितने बने। तो फिशर कितने बनते हैं, फिशर किसको बोलते हैं अपन, एक तो ये फिशर बन गया और एक ये फिशर बन गया। तो फिशर बनती है इसमें दो। कितने बनते हैं, फिशर बने अपने दो फिशर। अब लेफ्ट की तरफ अपन बात कर लेते हैं, लेफ्ट में लोब कितने बने, 1 और 2। तो लोब कितने बने लेफ्ट में, लोब बने 2। और फिशर की बात करें तो फिशर बना सिंगल, कितना बना, ये एक फिशर बना। तो फिशर की बात कर लेते हैं, तो फिशर बना ओनली फॉर सिंगल फिशर बना। ठीक है, अब नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं कि ये जो लोब बने हैं या जो फिशर बने उसका क्या क्या स्ट्रक्चर क्या रहेगी।
स्ट्रक्चर की अपन बात करें तो सबसे पहले अगर माने अपन, तो जैसे मैंने यहाँ पे ये लोब है, तो ये लोब क्या रहेगा, फर्स्ट लोब क्या रहेगा, ये रहेगा अपन का वाइड वाइड, और क्या रहेगा, लार्ज रहेगा, ठीक है। और ये क्या रहेगा, शॉर्ट रहेगा, एंड नैरोइंग रहेगा, क्या रहेगा, नैरोइंग, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं कि भाई ये वाइड एंड लार्ज हो गया और ये शॉर्ट एंड नैरोइंग हो गया। अब अगर मान लो अगर कोई पेशेंट को अगर कोई भी डिजीज हुई है, तो सबसे पहले अफेक्टेड किसको करेगी, जो वाइड पार्ट है उसको ही अफेक्टेड करती है। तो अपन ने देखा होगा जो भी टीबी के पेशेंट होते हैं उनको क्या होता है, यहाँ अपर लोब में यहाँ पे क्या बनते हैं, नोड्स बनते हैं, ठीक है। तो अगर मान लो डिजीज का पोर्शन है भी, तो डिजीज किसको अफेक्टेड करेगी, डिजीज अफेक्टेड टू अपर लोब, अपर लोब, ठीक है। इसको मोस्टली डिजीज अफेक्टेड नहीं करते, प्राइमरी डिजीज अफेक्टेड नहीं करते। तो ये बेसिक बेसिक है। क्वेश्चन की रिगार्डिंग अपन बात करें तो क्वेश्चन कहाँ से पुटअप होता है, ओनली फॉर या फ्यूचर से पुटअप होता है, या कभी कभी कोई मान लो अगर कोई सीएचओ का हो तो उसमें ये लोब से रिगार्डिंग क्वेश्चन पुटअप होता है, ठीक है, समझ गए। तो लोब के रिगार्डिंग राइट साइड में कितने लोब होते हैं, 3 लोब होते हैं, और फ्यूचर कितने होते हैं, 2 होते हैं। और लेफ्ट साइड में कितने होते हैं लोब, 2 होते हैं, और फ्यूचर कितना होता है, 1। हल्का सा वापस में बता रहा हूँ। आर से अपन क्या बना सकते हैं, आर से बनाते हैं ये राइट लंग्स, जिसको अपन ऐसे बना के डायग्राम बनाया, तो कितने लोब बने, 3 लोब बने, 1 2 एंड 3। और एल से अपन देखें, ये हो गया लेफ्ट लंग्स, एल से अपन देखें तो एल से बनते हैं अपने 2 लोब, फर्स्ट एंड सेकेंड लोब, ठीक है। एक बेसिक बेसिक अपन देखें तो ये ही होता है, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं। अब अपन ने लंग्स की एनाटॉमी पढ़ ली, अब अपन देखें तो कोई भी सीएचओ है या कोई भी नर्सिंग ऑफिसर है या कोई भी डॉक्टर है, वो क्या करता है, ऑस्कल्टेट करता है, किसको, लंग्स को ऑस्कल्टेट करता है। तो उसके लिए उसको एक स्पेसिफिक जगह पे ऑस्कल्टेट करना होता है। ऑस्कल्टेट के लिए अपन की थ्योरी में क्या लिख रखा है, एक तो होता है अपना एंटीरियर ऑस्कल्टेट करते हैं अपन, एंटीरियर पोर्शन से, ठीक है। और सेकंड करते हैं अपन पोस्टेरियर से, ठीक है, एंटीरियर और पोस्टेरियर। एंटीरियर की अपन बात कर लेते, जैसे मान लो ये मैंने वुमन स्ट्रक्चर बनाया हल्का सा, ठीक है, और ये स्ट्रक्चर यहाँ पे अपन ने बना दी क्लेविकल, बरोबर, ये होगी क्लेविकल। अगर अपन एंटीरियर पोर्शन से कर रहे हैं तो सबसे पहले फर्स्ट पोर्शन क्या रहेगा, अपन जैसे एंटीरियर से करें तो फर्स्ट पोर्शन रहेगा अबव द क्लेविकल। तो मैं यहाँ पे मेंशन करके बता रहा हूँ आपको, फर्स्ट होता है अबव द अबव द अपर क्लेविकल, ठीक है। अब नेक्स्ट अपन बात करते हैं, सेकंड पोर्शन रहता है अपना, सेकंड सेकंड होता है सेकंड होता है अपने, ठीक है, इंटरकोर्शियल स्पेस। थर्ड की अपन बात कर लेते हैं, तो अपन चेक करते हैं यहाँ पे फोर्थ इंटरकोर्शियल, ठीक है। और फिर बात करते हैं, एक होता है लोअर, लोअर बोले तो 6 इंटरकोर्शियल, 6 इंटरकोर्शियल स्पेस ऑफ मिडल, ठीक है, ये हो गया अपन की मिडल लाइन। अब नेक्स्ट अपन बात करते हैं अपर से, क्या चेक करेंगे अपन, अपर लोब, क्या करेंगे, अपर लोब, ठीक है। सेकेंड और फोर्थ से क्या करेंगे अपन, मीडियल लोब या मीडियम लोब। और 6 आईसीडीएस विथ मिड लाइन से अपन क्या करेंगे, साइड से लोअर लोअर लोअर। इसकी रिगार्डिंग अभी तक तो कोई क्वेश्चन आया नहीं है, फिर भी अपन एक जनरली थ्योरी के अकॉर्डिंग अपन पढ़ रहे हैं। याद कैसे रखना होगा अपन को, ऐसे तिरछा याद रख सकते हैं,
समझ गए? ये एक अगर डायग्राम देखें तो एक तिरछा डायग्राम बनता है। अपर क्लेविकल हो गई, फिर सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस हो गया, फिर फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस हो गया, और फिर सिक्स इंटरकोस्टल स्पेस ऑफ मिडल है। ठीक है, यहाँ से तिरछे से अपन को याद रह जाएगा। अगर अपन भी कभी भी ऑस्कल्टेट करते हैं तो अपन को भी इसी सीक्वेंस में ऑस्कल्टेट करना होता है। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं, अगर किसी पेशेंट का पोस्टीरियर अपन चेक करते हैं, पोस्टीरियर अगर ऑस्कल्टेट करते तो ये सेम पेशेंट है, जैसे अपन ने यही सेम पेशेंट हो गया। ठीक है, सेम पेशेंट का अपन पोस्टीरियर की तरफ से ऑस्कल्टेट कर रहे हैं, बरोबर। ये अपन ने पोस्टीरियर तरफ से, तो यहाँ पे हो गया अपने एक तो स्किपुला, ये भी हो गया पीछे की तरफ से स्किपुला, बरोबर। अब सेम चीज है, जैसे अपन की यहाँ से नेक है, तो नेक के यहाँ से क्या होती है, एंडिंग पोर्शन होता है C7 से। ठीक है, अब अपन ने यहाँ से लाइन अगर रिमेम्बर करें, सबको अगर थ्योरी वाइज देखें, तो यहाँ अपन ने देखा सी मतलब 6 नंबर आ रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ से क्या आ रहा है 7 नंबर, तो एक रिकॉग्नाइज हो जाएगा भाई 6 अपन इंटरकोस्टल और मिड लाइन से अपन ने यहाँ से बंद की थी ये इंटीरियर की बात, तो यहाँ पोस्टीरियर से अपन बात करें तो यहाँ 7 से स्टार्ट हो रही है, तो एक हल्का सा है कि यहाँ 6 यहाँ से 7। अब 7 कौन सी है यहाँ सर, ठीक है, यहाँ C7 है। नेक्स्ट बात करते हैं अपन, यहाँ अपन ने क्या बात की थी, यहाँ बात की थी अपन अपर ऑफ क्लेविकल, तो यहाँ पे भी क्या रहेगा अपर ऑफ शोल्डर, क्या रहेगा यहाँ मैं मेंशन कर देता हूँ, अपर ऑफ अपर शोल्डर। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं कि अपर शोल्डर तो हो गया, सेकंड है कि यहाँ पे ये तो हो गए अपर अपर लोब की बात। नेक्स्ट बात करते हैं मिड लोब की, तो है कि C7 से लगा के, ठीक है, या T3 तक, C7 से लगा के और T3 तक, जहां तक चेक करते हैं उसको बोलते हैं अपन मीडियल मिडल लोब। ठीक है, फिर बात करते हैं अपन T3 से लगा के, कहाँ से, यहाँ T3 है अपना, T3 से लगा के T10 तक, उसको बोलते हैं लोअर लोब। ठीक है, याद हो गया, अपर क्लेविकल इधर अपर शोल्डर, यहाँ अपन ने बात की थी 6 तक, यहाँ होती बात 7 से स्टार्ट करके T3 तक, फिर है T3 से लगा के T10 तक लोअर लोब। फिर मैं अगेन बता रहा हूँ कि इसके रिगार्डिंग अभी तक तो कोई क्वेश्चन पूछा नहीं गया है, बट एक जनरली अपन जब भी चेक करते हैं स्टेप टू स्टेप अगर हाथ में ले रहे हैं, अगर किसी पेशेंट को चेक कर रहे हैं तो इसी पोर्शन में अपन को चेक करना होता है। क्लियर हो गया यहाँ तक? अब नेक्स्ट अपन बात करते हैं भाई, यहाँ से अपन ने चेक किया है तो चेक करते क्या क्या है, तो चेक क्या करते हैं कि भाई नॉर्मल है या अब नॉर्मल है। तो नॉर्मल की अपन बात करें तो सबसे पहले होती है अपनी कौन सी साउंड आएगी या कैसी साउंड आएगी जिसको अपन नॉर्मल बोल सकते हैं या कोई अब नॉर्मल चीज है। सबसे पहले अगर अपन बात करें तो आती है ब्रोंकियल, ब्रोंकियल, ठीक है, ब्रोंकियल साउंड आती है। अब ब्रोंकियल साउंड कैसी आती है और कहाँ सुननी होती है, अगर अपन एंटीरियर सुन रहे हैं, उसको क्या सुन रहे हैं, अगर एंटीरियर पोर्शन से सुन रहे हैं तो कैसी आवाज होनी चाहिए, आती किसकी ये आवाज, ब्रोंकियल आवाज आती है अपन की ट्रेकिया से आती है। किससे आती है, एंटीरियर पोर्शन से अपन सुन रहे हैं तो आती है ट्रेकियल रूट से, ट्रेकियल रूट लिख सकता हूँ अपन या एरिया लिख सकता हूँ, ठीक है, एरिया बेस्ड रहेगा, ठीक है, ट्रेकियल एरिया। अब एंटीरियर पोर्शन में ये अपना हो गया ट्रेकिया, ठीक है। अब यहाँ से अपन स्टेथोस्कोप हमने लगाया और तो साउंड कैसी आएगी, ब्रोंकियल ब्रोंकियल में साउंड कैसी आएगी अपन को, हाई पिच आएगी, क्या आएगी, हाई पिच की साउंड आएगी, और क्या आएगी, लाउड भी आएगी, ठीक है। याद रखना जब भी ब्रोंकियल से पूछे तो हाई पिच और विथ लाउड आएगी, ये भी एक बार एग्जाम में पूछा गया था, हाई पिच एंड लाउडली। अब वो कैसे आएगी, कैसे आएगी, तो उसके लिए है कि अगर इंस्पिरेशन के दौरान क्या रहेगा, इंस्पिरेशन के दौरान तो रहेगा स्लाइटली स्लाइटली शॉर्टर, स्लाइटली शॉर्टर देन
एक्सप्रेशन, देन एक्सपीरेशन। ठीक है, इंस्पिरेशन के दौरान तो क्या रहेगा, स्लाइटली शॉर्ट रहेगा, और एक्सप्रेशन के दौरान क्या रहेगा, वो लाउड रहेगा। क्या रहेगा, लाउड। जैसे अपन सांस लेते हैं तो अंदर जैसे ही अपन ने यहाँ पे ट्रेकिया पे स्टेथोस्कोप लगाया तो उस टाइम तो क्या रहेगी, शॉर्टर आवाज आएगी, बट एक्सप्रेशन के दौरान क्या आएगी, लाउड आएगी। ठीक है। और एग्जाम में अगर पूछा जाए कि जैसे मान लो अगर क्वेश्चन पुट अप हुआ कि ब्रोंकियल ब्रोंकियल एयर एंट्री, एयर एंट्री, ठीक है, ब्रोंकियल एयर एंट्री विच साउंड प्रोड्यूस। अब उस टाइम अगर मान लो ये क्वेश्चन पूछा गया तो उसमें आंसर क्या लिखना अपन को, हाई पिच। अगर हाई पिच लिखा रहे तो वो बेस्ट आंसर है। क्या रहेगा, हाई पिच रहेगा। क्यों रहेगा, क्योंकि जैसे अपन ने एयर एंट्री की है तो यहाँ पे लार्ज लार्ज वाइडेड है, एक तो वाइडेड एरिया होता है, और साथ में क्या हो रहा है, जैसे एयर की एंट्री होती है तो स्टार्टिंग पॉइंट लोअर लोब का यही है ट्रेकिया, जैसे ही एंट्री होती है तो वो क्या रहेगी, हाई पिच एंड लाउड रहेगी। ठीक है, हाई पिच एंड लाउड रहेगी। ठीक है। नेक्स्ट अपन बात कर लें तो फर्स्ट होगी अपनी ब्रोंकियल ब्रोंकियल साउंड। ठीक है, ब्रोंकियल साउंड होगी। अब नेक्स्ट अपन बात करते हैं सेकंड। सेकंड है अपन का ब्रोंकियो वेस्कुलर। ठीक है, ब्रोंकियो ब्रोंकियो वेस्कुलर, ब्रोंकियो वेस्कुलर। अब ब्रोंकियो वेस्कुलर की बात करें तो इसका भी अपन एंटीरियर पोर्शन से चेक करें, किससे, एंटीरियर पोर्शन, एंटीरियर पोजीशन। एंटीरियर पोजीशन से चेक कर रहे हैं तो उस टाइम कहाँ पे चेक करेंगे अपन, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस। ठीक है, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में चेक करेंगे, और बिटवीन द स्टर्नम, स्टर्नम। और अगर पोस्टीरियर की अपन बात करें, इससे पोस्टीरियर पोजीशन, पोस्टीरियर पोजीशन से अपन चेक कर रहे हैं तो कहाँ चेक करेंगे अपन, बिटवीन द स्केपुला। ठीक है। और साउंड कैसी आएगी, अगर साउंड की अपन बात करें कि जैसे अपन का वहां ब्रोंकियल में क्या था, ट्रेक क्या था, उस टाइम क्या आ रही थी, लार्ज आ रही थी। क्या आ रही थी, एक तो हाई पिच आ रही थी विथ लाउड आ रही थी। तो मतलब सेम ही चीज आएगी, बट क्या रहेगी, अपन किसकी बात करें, ब्रोंकियोवेस्कुलर की बात करें तो उसमें क्या रहेगा, स्केपुला के पास भी ट्रेकिया रहता ही है, ट्रेकिया की पोजीशन तो रहती है। तो अपन ने अगर एंटीरियर से चेक किया और अपर की साइड में चेक किया है तो वो तो हाई पिच है, तो अपन हल्का सा लोअर की तरफ चेक कर रहे हैं, कौन से, मिड लोब को चेक कर रहे हैं, तो उस टाइम क्या रहेगी, हल्की सी जो है ना, दोनों की रहेगी, एक तो मीडियम पिच रहेगी, और क्या रहेगा उसमें, हल्की इक्वल रहेगी, इसमें इंस्पिरेशन एंड एक्सप्रेशन में क्या रहेगी, एक्सप्रेशन में क्या रहेगी, इक्वल रहेगी। क्या रहेगी, इक्वल रहेगी। तो हल्का सा अपन देखें इन दोनों में डिफरेंस क्या रहेगा, डिफरेंस यही रहेगा कि यहाँ पे हाई पिच रहती है, यहाँ मीडियम पिच रहती है, और इंस्पिरेशन और एक्सप्रेशन क्या रहेगा, इक्वल रहेगा। यहाँ क्या रहेगा, इंस्पिरेशन क्या रहेगा, इंस्पिरेशन हल्का सा शॉर्टर रहेगा एंड एक्सप्रेशन क्या रहेगा, हाई रहेगा। ठीक है। अब नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं थर्ड साउंड क्या रहेगी। थर्ड साउंड क्या है, तो फर्स्ट थी अपनी ब्रोंकियल, सेकंड थी ब्रोंकियोवेस्कुलर, और थर्ड रहेगी अपनी वेस्कुलर। ठीक है, वेसिकुलर। वेस्कुलर की अपन बात कर रहे हैं तो सबसे पहले अगर अपन इसकी बात करें तो ये रहेगा अपन का पेरीफेरल, पेरीफेरल ऑफ लंग्स, पेरीफेरल ऑफ लंग्स। पेरीफेरल की अपन बात करें तो पेरीफेरल रहता है, जैसे मान लो ये अपन का ये लंग्स का पोर्शन है। ठीक है, ये पेरीफेरल पोर्शन। ठीक है, पेरीफेरल में अपन बात करें तो ये हो गए अपना इंटरनल, और ये रहेगा अपना
पेरिटोनियम। ये हो गया अपना विस्लर विस्लर प्लूरा प्लूरा। ये आएगा अपना पेराइटल प्लूरा। विस्लर और पेराइटल प्लूरा के बीच में क्या रहता है अपन का? प्लूरल स्पेस रहता है, और उसमें क्या रहता है? फ्लूइड रहता है। क्या रहता है? प्लूरल फ्लूइड। ठीक है, जो कितना रहता है अपन का? 20 से 30 ml रहता है जनरली। ठीक है, नॉर्मली 20 से 30 ml है। तो ये क्या करता है फ्लूइड? इन दोनों लेयरों को क्या करता है? फ्रिक्शन होने से बचाता है। ठीक है, प्लूरल फ्लूइड का क्या काम रहता है? इन दोनों को फ्रिक्शन होने से बचाता है। अब अपन क्या कर रहे हैं? वेस्कुलर अगर चेक कर रहे हैं तो किसको चेक करते हैं? यहाँ पेरिफेरल को चेक करते हैं। उस दौरान क्या चेक करते हैं कि मान लो अगर ये फ्लूइड 20 से 30 ml से अगर ज़्यादा बड़ा है तो फिर ये क्या करेगा? ये विस्लर को क्या करेगा? यहाँ कॉन्ट्रैक्ट करेगा, या मान लो यहाँ पे हल्का सा इसको कॉन्ट्रैक्ट करके ये लंग्स की में फ्लूइड बढ़ गया मान लो, तो इसको अपन क्या करते हैं? विस्लर से वेस्कुलर को इसी से चेक करते हैं। इसमें चेक करने से अपन को क्या साउंड मिलती है? साउंड क्या प्रोड्यूस होगी? हल्की सी सॉफ्ट रहेगी, और विथ क्या रहेगी? लो पिच रहेगी। क्या रहेगी? लो पिच। अब अपन बात करें कि अगर साउंड तो प्रोड्यूस होगी सॉफ्ट विथ लो पिच, और इंस्पिरेशन क्या रहेगा इसका? इंस्पिरेशन ठीक है ग्रेटर होगा, ग्रेटर देन एक्सप्रेशन एक्सपीरेशन। ठीक है, अब अगर मैं इन तीनों को समरीवाइज कर दूं वापस, अपन तीनों का डिफरेंस देखें हल्का सा, जनरली मैं आपको शॉर्ट्स में बता देता हूँ। ये लो, फर्स्ट है अपन का ब्रोंकियल, सेकंड है ब्रोंकियो वेस्कुलर, थर्ड है अपन का वेस्कुलर। ठीक है, इसमें क्या रहेगी? क्योंकि ट्रेकिया पास में ही है, इसमें क्या रहता है? ट्रेकिया पास में रहता है। ठीक है, तो फिर क्या रहेगी कि भाई एक तो हाई पिच आएगी, ट्रेकिया पास में ही है तो हाई पिच। इसमें क्या रहेगी? मीडियम रहेगी, मीडियम पिच रहेगी, और इसमें क्या रहेगी? लोअर पिच, लोअर पिच। ठीक है, और इंस्पिरेशन क्या रहेगा इसका? इंस्पिरेशन रहेगा, इंस्पिरेशन शॉर्ट रहेगा। ठीक है, इसमें क्या रहेगा? इक्वल रहेगा, और इसमें क्या रहेगा? इंस्पिरेशन इंस्पिरेशन रहेगा अपन का ग्रेटर, ग्रेटर रहेगा या लार्ज, लार्ज से अपन ध्यान रख सकते। ठीक है, ब्रोंकियोवेस्कुलर में हाई पिच, क्योंकि ये ऊपर का पोर्शन लेते हैं। ब्रोंकियोवेस्कुलर में भी ऊपर का रहता है, बट वो हल्का सा अपन मतलब सेकंड लोब को या मिड लोब को अपन चेक कर रहे हैं, तो उस हिसाब से ये रहेगा मीडियम पिच रहेगी। और वेस्कुलर में अपन किसको चेक कर रहे हैं? जैसे ये लंग्स हो गया, लंग्स की अपन नीचे की जो पेरिफेरल है उसको चेक करें, इसको प्लूरल फ्लूइड को, तो उस टाइम क्या रहेगी? लो पिच रहेगी, और इंस्पिरेशन क्या रहेगा? ग्रेटर रहेगा। एग्जाम के बीच में अपन देखें तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बार बार पुटअप होते हैं, तो अच्छे से ध्यान रखना। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं आज के क्वेश्चन आंसर। अगर क्वेश्चन की अपन बात करें, सबसे पहला क्वेश्चन है द ट्रू एंड द फॉल्स, द लेफ्ट लंग्स हैज द 3 लोब एंड द राइट लंग्स इज द 2 लोब। अपन ने उस डायग्राम से अपन ने याद किया था कि ये अपन ने आर बना दिया और यहाँ पे अपन ने एल बना दिया, तो आर से अपन वापस लोब बना रहे हैं। आर से कितने लोब बने हैं? 1 2 एंड 3, और लेफ्ट से कितने बनते हैं लोग? 1 और ये 2। ठीक है, तो इसमें क्वेश्चन में पूछा गया है कि लेफ्ट लंग्स हैड 3 लोब, बट लेफ्ट में क्या रहते हैं? 2 लोब रहते हैं। और इसमें पूछा है राइट हैव द 2 लोब्स, जबकि राइट्स में कितने रहते हैं? 3 लोब रहते हैं। तो ये आंसर में क्या रहेगा? ये फॉल्स है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट है फॉल्स है। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन है द inner layer that the surrounded the lungs the itself is the called lobe।
इनर लेयर कौन सी है? अगर लेयर की अपन बात करें, जैसे ये अपना लंग्स हो गया, ये हो गए बाहर की, ये हो गई इंटरनल। बाहर की अपन क्या बोलते हैं? पेरिफेरल प्लूरा या पेराइटल प्लूरा, पेराइटल प्लूरा। ठीक है। और जो अंदर की उसको क्या बोलते हैं अपन? विस्लर, वेस्कुलर या विस्लर प्लूरा। ठीक है। तो आंसर में, और यहाँ बीच में क्या रहता है? प्लूरल फ्लूइड रहता है। ठीक है। तो फर्स्ट है पेराइटल फ्लोरा, तो बाहर की तरफ होती है। विस्लर फ्लोरा है अंदर की तरफ। तो आपका आंसर क्या हो गया? विस्लर फ्लोरा। ठीक है। नॉर्मल बेसिक क्वेश्चन है, ये सभी को आते हैं, बट अपन इसको एक समरी वाइज रिकॉल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है द ट्रेकिया स्प्लिट एट द फ्रॉम द, बीच में डैश। अगर ट्रेकिया कहाँ से स्प्लिट होता है? फर्स्ट में है cricoid cartilage and the secondary bronchi, सेकंड में द थायराइड कार्टिलेज एंड द प्राइमरी ब्रोंकी, और थर्ड में द कैरिना एंड द प्राइमरी ब्रोंकी, और फोर्थ में द हीलियम इन द सेकेंडरी ब्रोंकी। तो अपन ट्रेकिया की बात करते हैं। जैसे ये मान लो अपना ट्रेकिया है, वो कहाँ से बाइफ्रिकेट होता है? वो बाइफ्रिकेट जहाँ से होता है उसको अपन क्या बोलते हैं? कैरिना। और फिर कैरिना कहाँ से बाइफ्रिकेट होता है? यहाँ होता है अपना प्राइमरी ब्रोंकी। इसमें होता है प्राइमरी ब्रोंकी। ठीक है। तो बात करते हैं या कैरिना और प्राइमरी ब्रोंकी से ट्रेकिया क्या होता है? बाइफ्रिकेट होता है। तो आंसर में क्या रहेगा अपना? कैरिना और प्राइमरी ब्रोंकी। तो सी ऑप्शन अपना ओके। फर्स्ट में तो आएगा यहाँ पे कैरिना कहाँ से होता है, सॉरी, ट्रेकिया कहाँ से स्प्लिट होता है? कैरिना से होता है, और फ्रॉम टू द प्राइमरी प्राइमरी ब्रोंकी। ठीक है। बेसिक क्वेश्चन से जो अपन ने पहले पढ़ लिया, बट अपन इसको वापस रिकॉल कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the gas exchange the gas exchange in the lungs occur in the, अगर गैस एक्सचेंज हो रही है तो वो कौन से पोर्शन में गैस एक्सचेंज होती है? तो फर्स्ट में द ब्रोंक्यूल्स में, सेकंड एल्वोलरी साइनस में, थर्ड एल्वोलरी सेक्स में, और फोर्थ है डी में है सेगमेंटल ब्रोंकी। सेगमेंटल ब्रोंकी को अपन सेकंड नाम क्या है उसका? टर्सरी टर्सरी लोब या टर्सरी ब्रोंकी बोलते हैं। ठीक है। टर्सरी ब्रोंकी। एल्वोली सेक में क्या होती है? छोटी छोटी एल्वोलीज रहती है। ठीक है, एल्वोलाइज रहती है। एल्वोली और साइनस एक गुच्छा रहता है, और ब्रोंक्यूल्स इसका इसी का पोर्शन होता है। लास्ट टर्मिनल पोर्शन होता है एल्वोली सेक एंड द एल्वोलीज। तो ब्रोंक्यूल से ये बाइफिकेट होती है। अपन क्वेश्चन में पूछा गया था गैस एक्सचेंज कहाँ होती है? गैस एक्सचेंज होती है अपनी एल्वोलीज के अंदर या एल्वोली सेक के अंदर। तो यहाँ पे बेस्ट आंसर क्या रहेगा? एल्वोलरी सेक। ठीक है। नेक्स्ट अपन चलते हैं फिफ्थ नंबर क्वेश्चन। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है द डिलीवर द अनऑक्सीजनेटेड ब्लड टू द लंग्स। कभी लंग्स, ये बोल रहे हैं कि डिलीवर अनऑक्सीजनेट ब्लड टू द लंग्स। तो लंग्स के अंदर अनऑक्सीजनेटेड ब्लड कौन लगता है? ठीक है। तो फर्स्ट है द पल्मोनरी वेन, सेकंड है अरोटा, थर्ड है द लेफ्ट वेंट्रिकल्स, और फोर्थ है द पल्मोनरी आर्टरी। तो लंग्स के अंदर अगर अनऑक्सीजनेट की अपन बात कर रहे हैं, अनऑक्सीजनेट ब्लड कौन लाता है? वो लाता है अपनी की पल्मोनरी आर्टरी। तो क्या होता है मैकेनिज्म जैसे ये मान लो ये अपना लंग्स हो गए। ठीक है, ये दोनों लंग्स हो गए, और यहाँ पे क्या रहता है अपन का? हार्ट रहता है। ठीक है, ये हो गया अपने का हार्ट। ठीक है। अब हार्ट से क्या होता है? जो मैकेनिज्म अपन हार्ट में सारा पढ़ लेंगे, ये राइट एट्रियम हो गया, राइट वेंट्रिकल या लेफ्ट वेंट्रिकल है। ठीक है। लेफ्ट वेंट्रिकल से फिर अरोटा आता है। अरोटा ब्लड के अंदर, बॉडी के अंदर सप्लाई करता है। बट इसी से पहले क्या होता है? यहाँ से होता है, जैसे मैंने यहाँ पे वापस हल्का सा स्ट्रक्चर बना देता हूँ हार्ट का। ये हार्ट का स्ट्रक्चर हो गया ना। ठीक है। ये हो गया अपना राइट एट्रियम, ये हो गया राइट वेंट्रिकल, ये हो गया लेफ्ट एट्रियम, ये हो गया लेफ्ट वेंट्रिकल।
अब सुपेरियर और इंफीरियर वेना कावा से ब्लड आ गया इसके अंदर, ठीक है, ये सुपेरियर और ये इंफीरियर वेना कावा से ब्लड आया राइट एट्रियम के अंदर। अब राइट एट्रियम से फिर ब्लड जाता है राइट वेंट्रिकल्स के अंदर, और राइट वेंट्रिकल से फिर ब्लड किस में जाता है, पल्मोनरी, यहाँ होती है अपने पल्मोनरी आर्टरीज, क्या रहती है, पल्मोनरी आर्टरी। पल्मोनरी आर्टरी से ब्लड किस में जाता है, लंग्स के अंदर जाता है। लंग्स के अंदर कहाँ जाता है, प्राइमरी, किस में जाता है, प्राइमरी ब्रोंकियम में। प्राइमरी ब्रोंकियम में क्या रहते हैं, हीलियम रहते हैं, क्या रहते हैं, हीलियम रहते हैं, ठीक है। हीलियम से क्या रहोगे, यहाँ हीलियम को बोले तो यहाँ पे एक प्राइमरी ब्रोंकी के दौरान क्या रहता है, एक ओपनिंग रहती है। ओपनिंग से क्या रहती है, पल्मोनरी आर्टरी अंदर जाती है। तो पल्मोनरी आर्टरी अंदर जाने के बाद ये लंग्स के अंदर फिल्ट्रेट होता है ब्लड, जिसमें क्या होता है कि O2 को कैरी कर लेता है और CO2 को क्या कर देता है, आउट कर देता है। O2 को क्या करेगा, ये कैरी करेगा और CO2 को क्या कर देगा, आउट कर देगा। तो प्यूरिफाइड हो गया। फिर ऑक्सीजनेट होके ब्लड, ऑक्सीजनेट होके उसी हीलियम से थ्रू, उसी हीलियम के रूट्स में क्या निकलती है अपने की, पल्मोनरी वेन निकलती है। क्या निकलती है, पल्मोनरी वेन, ठीक है। उस वेन से थ्रू क्या आएगा, वापस ब्लड आएगा अपन का लेफ्ट एट्रियम आएगा। किसमें आएगा, लेफ्ट एट्रियम में, ठीक है। किसमें जाता है ये, अपन का लेफ्ट एट्रियम। तो ये मैकेनिज्म होता है। तो अपन को यहाँ पे पूछा गया अनऑक्सीजनेटेड ब्लड, अनऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स के अंदर कौन लेके आता है, पल्मोनरी आर्टरी आती है, जो कहाँ से आती है, राइट वेंट्रिकल से आती है, ठीक है। तो अपन का आंसर क्या रहेगा, पल्मोनरी आर्टरी, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना, द राइट एंड द लेफ्ट ब्रोंकस along with the pulmonary artery and the vein enter into the lungs at the, जो अपन ने, मैंने पहले ही बात की थी यहाँ से, इसमें मैंने यहाँ पे बोला था कि पल्मोनरी आर्टरी और वेन लंग्स के अंदर एंट्री करते हैं, उसको क्या बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं अपन, हेलियम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हेलियम। तो यहाँ पर क्या है, फर्स्ट में ही हेलियम दे रखा, तो आंसर क्या हो गया अपना, हीलियम। एंट्री कहाँ से करती है, पल्मोनरी आर्टरी और द वेन इनटू द लंग्स कहाँ से करती है, हेलियम से करती है, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्रू एंड द फॉल्स का, ट्रू एंड फॉल्स। ट्रू एंड द फॉल्स ड्यूरिंग द इनहेलेशंस एंड द diaphragm the contract and the upward, ठीक है, to they create the positive pressure in the chest which they along the body inhale oxygen। इसमें लिखा है कि ट्रू एंड द फॉल्स बताओ कि अगर डायफ्राम अगर कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है ना अपवर्ड कर रहा है तो क्रिएट द पॉजिटिव प्रेशर। अपन ने पढ़ा था पहले कि जैसे मान लो अपन को इंस्पिरेशन करना है, इंस्पिरेशन करना, और एक करना क्या होता है अपन को, एक्सप्रेशन, ठीक है। अब इंस्पिरेशन के दौरान क्या रहेगा, सबसे पहले तो होगा कॉन्ट्रैक्शन होगा, ठीक है, और साथ में क्या होगा, द डाउनवर्ड, डाउनवर्ड होगा। और क्या रहेगा, डाउनवर्ड जैसे होगा, डाउन को अपन क्या बोलते हैं, एक नेगेटिव सिंबल मानते हैं। क्या मानते हैं, नेगेटिव प्रेशर बनेगा। ऐसे सिंबल से याद रख सकते हैं अपन, नेगेटिव प्रेशर बनेगा। डाउन से क्या होता है, नेगेटिव होता है, और उस दौरान क्या हो जाता है, लंग्स के अंदर एंट्री करती है और एयर एंट्री करती है। तो ये होता है इंस्पिरेशन की। और एक्सप्रेशन का क्या होता है, हार्ट सॉरी लंग्स क्या होता है, रिलैक्सेशन पोजीशन में रहेगा डायफ्राम, ठीक है, रिलैक्सेशन विथ क्या रहेगा, डोम शेप में रहेगा, इसमें रहेगा डोम शेप में रहेगा। और उस दौरान क्या बनेगी, पॉजिटिव प्रेशर बनेगा। पॉजिटिव प्रेशर जैसे बनेगा उस दौरान क्या होगा, लंग्स से एयर क्या चली जाएगी, बाहर चली जाएगी। तो यहाँ पे बोल रहा है कि डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट तक तो बात ठीक थी। फिर अपवर्ड, अपवर्ड नहीं होता है, डाउनवर्ड होता है। टू क्रिएट द पॉजिटिव प्रेशर, क्रिएट द नेगेटिव प्रेशर। तो ये सारा जो स्टेटमेंट है वो क्या हो रहा है, रॉन्ग हो रहा है। तो यहाँ पे आंसर क्या रहेगा अपन का, फॉल्स है, ठीक है, क्या रहेगा, फॉल्स। नेक्स्ट अपन बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, वो भी ट्रू एंड द फॉल्स का ही है, द ट्रू एंड द फॉल्स।
ड्यूरिंग द गैस एक्सचेंज द CO2 मतलब कार्बन डाइऑक्साइड इज द ट्रांसपोर्टेड across the capillaries membranes to the exhaled the will the oxygen is the transported across the pulmonary membranes to attach to the red blood cells। ये बोलता है कि अगर गैस एक्सचेंज हो रही है CO2 की और O2 की, उस टाइम पल्मोनरी कैपिलरीज अटैच जो रेड ब्लड होती है वो एक दूसरे को ट्रांसफर करती है या नहीं करती। तो सही बात है, ये सही बात कैसे है, जैसे मान लो आपने ये एल्वोलीज हो गई, ठीक है, एल्वोलीज के अंदर जो लास्ट टर्मिनल पोर्शन लंग्स का एल्वोलीज होती है, उसमें जैसे ये ब्लड आया, ठीक है, कहाँ से आया, हार्ट से आया, अनऑक्सीजनेटेड ब्लड, जो मैंने आगे मैकेनिज्म बताया था। यहाँ होती है छोटी छोटी अपनी कैपिलरीज होती है। तो कैपिलरीज क्या करती है, अनऑक्सीजनेटेड ब्लड को ले आया और लंग्स के अंदर एंट्री होती है O2 की, ठीक है, तो यहाँ पे क्या करती है, इन एक दूसरे को एक्सचेंज करती है। तो O2 किस में चला जाता है, वापस पल्मोनरी, यहाँ से फिल्टर होके क्या जाता है, पल्मोनरी पल्मोनरी वेन के थ्रू किस में चला जाता है, वापस हार्ट में चला जाता है, ठीक है, हार्ट में चला जाता है। तो एक्सचेंज क्या होता है, एल्वोलिस के अंदर होती है, एल्वोलिस सेक के अंदर होती है। इसमें किसका होता है, एक तो O2 का और CO2 का क्या हो जाता है, एक्सचेंज हो जाता है, ठीक है ना, एक्सचेंज हो जाता है। तो इसमें यही बात बोली कि CO2 का और O2 का एक्सचेंज होता है, किस में होता है, कैपिलरीज मेम्ब्रेन में होता है, जो रेड ब्लड सेल्स से ही के थ्रू होता है। तो ये बात सही है, तो अपन इसको बोलेंगे, यहाँ आंसर रहेगा थ्री। नेक्स्ट अपन बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है द एवरीथिंग्स द बिलो इज पार्ट ऑफ द लोअर रेस्पिरेटरी सिस्टम्स द एक्सेप्ट। इसमें एक्सेप्ट का क्वेश्चन पूछा गया है, तो ध्यान रखना एक्सेप्ट है, ठीक है। तो फर्स्ट है जैसे ट्रेकिया है, तो मैंने सबसे पहले स्टार्टिंग की थी, एक तो होता है अपना अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम, एक होता है लोअर रेस्पिरेटरी, ठीक है। अपर में अपन ने बात की थी नोज, माउथ एंड द फेरिंग्स एंड द लैरिंग्स। और लोअर की क्या बात कर लेते हैं अपन, ट्रेकिया, और ट्रेकिया के बाद में जो कैरिन है या प्राइमरी सेकेंडरी ब्रोंकी, वो सारी सेम में आते हैं, ठीक है। तो अपने डायग्राम से ही बनाया था। तो फर्स्ट है ये किस में आता है, ये आता है लोअर में। कैरिना किस में आता है, लोअर में। फेरिंग्स किस में आएगा अपन का, फेरिंग्स आएगा अपर में। ब्रोंक्यूल्स किस में आएगा, लोअर में। और नेजल कैविटी किस में आएगी, अपर में, ठीक है। तो बात करते हैं, इसमें पूछा है कि लोअर रेस्पिरेटरी सिस्टम द एक्सेप्ट का पूछा, तो लोअर रेस्पिरेटरी सिस्टम में एक तो ट्रेकिया आ गया, कैरिना आ गया एंड द ब्रोंकियोवेस्कुलर आ गया। तो एक्सेप्ट का क्वेश्चन है, तो फर्स्ट तो आंसर रहेगा अपन का सी, जो फेरिंग्स है, और सेकंड है अपन का ई, जिसमें है नेजल कैविटी। तो आंसर में क्या रहेगा, जो ये दोनों अपर पोर्शन का है। एक्सेप्ट का पूछा तो आंसर रहेगा एक तो सी और एंड ई, ठीक है। तो नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, 10 नंबर क्वेश्चन। 10 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ट्री एंड द फॉल्स they inhale the oxygen trail down through the trachea into the right and the left bronchus, then into the segmental bronchi, which the branches even the further into the lower bronchi, ठीक है। इसमें बोला है कि ऑक्सीजन अपन जैसे ये एयर एंट्री, एयर से अपन समझते हैं कि मान लो ये ट्रेकिया हो गया अपने का, ठीक है। ट्रेकिया फिर बाइफरकेट होता है कैरिना के अंदर, ये हो गया अपने का कैरिना, और ये हो गई ये कैरिना, ये हो गया प्राइमरी ब्रोंकी। प्राइमरी ब्रोंकी को अपन क्या बोलते हैं, प्राइमरी ब्रोंकी को बोलते हैं अपन, ये हो गई राइट एंड लेफ्ट ब्रोंकस। फिर होती है अपनी ये प्राइमरी ब्रोंकी वापस बाइफरकेट होती है, जिसको अपन बोलते हैं सेकेंडरी ब्रोंकी। क्या बोलते हैं, सेकेंडरी
ब्रोंकी। सेकेंडरी ब्रोंकी किस में बाइफरकेट होती है अपन की? सेकेंडरी ब्रोंकी होगी इसको, सॉरी, सेकेंडरी ब्रोंकी को अपन क्या बोलते हैं? लोबर ब्रोंकी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लोबर ब्रोंकी। ठीक है। तो इसी में ये पूछा गया है कि अगर ट्रेकिया से, ये हो गया अपना ट्रेकिया, ठीक है, ट्रेकिया से बाइफरकेट हो गया कैरिना, कैरिना बाइफरकेट होकर फिर बोलते हैं प्राइमरी ब्रोंकी, प्राइमरी ब्रोंकी के बाद में सेकेंडरी ब्रोंकी, तो फिर ऐसे करके वो वापस आती है टर्सरी ब्रोंकी। ठीक है, ये आती है फिर टर्सरी ब्रोंकी। ठीक है, टर्सरी ब्रोंकी में चली जाती है। तो ये है कि एयर जैसे एंट्री करी वो कैरिना माइट, कैरिना से फिर प्राइमरी ब्रोंकी, प्राइमरी ब्रोंकी से फिर सेकेंडरी ब्रोंकी, फिर सेकेंडरी से टर्सरी, ऐसे करके वो ब्रोंकियल्स और एल्वोली सेक्शन में चले जाते हैं। तो ये स्टेटमेंट क्या रहेगा अपन का? ट्रू रहेगा। ठीक है, इसी में ऐसा बोला गया ट्रेकिया से फिर कैरिना में, कैरिना में, तो ये स्टेटमेंट है। तो ये स्टेटमेंट अपना ओके है। तो आज के लिए बस इतना ही है। मैं आप सभी से यही बोलना चाहूँगा कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ठीक है, ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊँ वो आपको अच्छे से जल्दी आपके पास पहुँच जाए, और अपन जो प्रिपरेशन कर रहे हैं नोट सेट की, तो उसके लिए आपको भी बेनिफिट रहे। ठीक है, ओके, थैंक यू।